करम को भैया छोड़ा अपने प्रभु से नाता जोड़ा अपने प्रभु से नाता जोड़ा। और क्या कहने लगे बाबा, क्या करेंगे राम जी? तेरे बिगाड़े बनेगी काम भजले राम तो कभी मिट जाएंगे भजले सीता राम राधे श्याम तो कभी मिट जाएंगे। दीजिए चेतावनी भैरव रहा की आवाज में। प्रभु तेरी पीरा सुनेंगे प्रभु तेरी पीरा सुनेंगे ये बरसों को दुख पला में हरेंगे वो बरसों को दुख पला में हरेंगे। दिल में विश्वास पूरी हुए आस तो कतीरी मिटी जाएंगे भजले सीता राम राधे श्याम तो कतीरी मिटी जाएंगे। और क्या कहने लगी तीन बंधु बाबा, जय हो स्वामी की। ये मेहनत करे करे